हिचकी का आना एक आम समस्या है। हिचकी कभी कभी हमें खाने के बाद आती है, कभी कभी हम जल्दीबाजी में खाना खाते हैं तो उसकी वजह से हमें हिचकी आने शुरू हो जाती है। उसके बाद अगर हमें हिचकी बहुत ज्यादा आ रही है, पानी पीने से भी नहीं रुक रही है, तो हम इसका इलाज क्या कर सकते हैं, जो कि आप एकदम आसानी से अपने घर पे ही कर सकते हैं। सबसे पहले आपको काली मिर्च लेनी है, उसका पाउडर बनाना है और उसे शहद के साथ आपको चाटना है। दूसरे नंबर पर आपको ठंडे पानी से अपने मुंह को धुलना है। और तीसरा जो है वो है हरीद की चूर्ण को आपको 1 चम्मच हरीद की चूर्ण को 1 चम्मच शहद के साथ मिला के चाटना है। इससे आप लोगे तो आपकी हिचकी में तुरंत आराम मिलेगा और यह बहुत ही लाभदायक है। यह वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए इस तरह के हेल्थ टिप्स लाता रहता हूँ। धन्यवाद।